हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो चलिए आज हम ओप्पो R1001 मोबाइल में हमारा IMEI इनवैलिड हो गया है, तो हम कैसे ठीक करेंगे। ओके, तो चलिए चेक करने के लिए हम आपको अपने मोबाइल में चेक कराते हैं कि *#06। ओके, आप यहाँ पर जब भी डालेंगे तो TD इनवैलिड आ रहा है, ठीक है। यानी हमारा जो IMEI है वो इनवैलिड हो चुका है, यानी वो ख़त्म हो गया है। तो फिर हम उसको खुद से रिपेयर करने के लिए आगे का प्रोसेस हम आपको दिखाते हैं कि कैसे खुद से आप अपना प्रोसेस कर सकते हैं। IMEI इनको कैसे डाल सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे फ्रेंड्स। ओके, अगर ये हमारी वीडियो अच्छी लगेगी तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो इसमें क्या है, इसमें हमारे देखिए फ़ोन 1 एंड फ़ोन 2 यानी सिम 1 सिम 2 हमने इसमें दोनों का IMEI नंबर डाल दिया है। आप अपना देखकर इसमें खुद से आप डाल सकते हैं इसमें। ओके फ्रेंड्स, तो हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सिम 1 एंड सिम 2 का दोनों का IMEI नंबर डाल देंगे और आप खुद से अपना देखकर IMEI नंबर डालकर अपने मोबाइल ठीक कर सकते हैं। जब IMEI कंप्लीट हो जाने के बाद फर्स्ट एंड सेकेंड कंप्लीट हो जाने के बाद अपने मोबाइल को रीसेट कर लें। हमने अपना रीस्टार्ट या रीसेट स्विच ऑफ इसलिए नहीं किया क्योंकि हमारा स्विच ऑफ जो बटन होता है, पावर बटन जो होता है, उसमें कुछ प्रॉब्लम है। इसके लिए हमने डायरेक्ट बैटरी को निकाल दिया। ओके, तो आपकी मर्ज़ी, आप बैटरी रिमूव कर सकते हैं या रीस्टार्ट या स्विच ऑफ करके फिर से ऑन कर सकते हैं। ओके, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। ओके, चलिए फ्रेंड्स, तो आप तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। जो भी प्रॉब्लम हो आप हमारे मैसेज में या हमारे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। ओके, चलिए फ्रेंड्स, तो बने रहिए इस वीडियो में।